नाजरीन। मैं हूँ अकील अहमद नाम है आप देख रहे हैं तो नाजरीन आज लोगों के साथ एक नए टॉपिक के साथ शेयर करने जा रहे हैं और टॉपिक हमारा इंजन से रिलेटेड है जैसा की अक्सर लोगों के साथ रस्ते का एक मसला है कि इंजन का जाम हो जाना इंजन का सीज हो जाना किक का एक जगह जाम हो जाना किक का आप नीचे ना जाना ठीक है तो ये अक्सर मसला होता है कि इंजन की आप, आ, आपने आयल चेंज नहीं किया और आपके इंजन में आयल ख़त्म होने की वजह से आपका मोटरसाइकिल का पिस्टन जाम पड़ जाता है तो अक्सर लोगों को गुंजाइश नहीं होती कि उसी टाइम आप उसी टाइम मोटरसाइकिल के इंजन पे पाँच सात आठ दस हज़ार रुपया लगाएँ तो आप किस तरह अपने मोटरसाइकिल के सीज इंजन को ठीक है जो आपका इंजन जाम पड़ चुका है ठीक है उसको आप दोबारा कैसे चला सकते हैं तो आज हम इस बारे में आपके साथ वीडियो वीडियो शेयर करने जा रहे हैं हैं तो बगैर देर किए चलते की नाजरीन अब ये हमारे पास एक बाइक है बाइक बिल्कुल नया है जीरो मीटर है लेकिन आपको समझाने के लिए इस पर हम वीडियो बना रहे हैं कि अगर इंजन सीज हो जाता है किक नहीं लगती जाम हो जाती है स्टार्ट नहीं होता मोटरसाइकिल धुएँ की वजह से उसके अंदर से आयल ख़त्म हो चुका है तो अब हम इसको दोबारा स्टार्ट करने के लिए क्या करेंगे तो उस्ताद जी से पूछते हैं उस्ताद जी हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा अली सबसे पहले तो हम इसका मैग्नेट कवर खोलेंगे तो सबसे पहले तो अली ये मसला शायद रास्ते में आता है और गर्मी में ये मसला ज़्यादा आता है सर्दी में कुछ थोड़ा ये कम हो जाता है क्यों उसकी वजह यह होती है कि मौसम ठंडा होने से आपका इंजन भी ज़्यादा गर्म नहीं होता तो अक्सर अकात ये मसला आने के बाद आप जब वर्कशॉप में पहुंचते हैं तो मकैनिक और हजरात आपको कह देते हैं कि आपके मोटरसाइकिल का इंजन ही खुलेगा ठीक है और उसके अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है तो उस टाइम कई बंदों के पास गुंजाइश नहीं होती कि मैं इसी टाइम मौके पर मोटरसाइकिल का इंजन रिपेयर करवाऊँ तो अक्सर ये जो मसला आता है इंजन आयल लेट चेंज करने की वजह से या इंजन में, इंजन में लीकेज की वजह से इंजन में ऑयल का ख़त्म हो जाना या बहुत कम जो मसला आता है आयल पम्प के हाइल पम्प की वजह से इंजन को आयल ना मिलना तो सारों से पहले तो आप हमेशा अपने मोटरसाइकिल का ऑयल टाइम से चेंज करें तो मोटरसाइकिल के इंजन का सीज़ इंजन का जो हिस्सा जाम हो गया उसको आप रवा कैसे कर सकते हैं और वक्ती तौर पर ठीक है दो चार पाँच दस दिन आप मोटरसाइकिल कैसे चला सकते हैं अपनी गुंजाइश बनाने तक आप मोटरसाइकिल को कैसे चला सकते हैं उसका तरीकाकार आपको बताने जा रहे हैं तो सारों से पहले आपने इसका यह गेयर लीवर है जिसको दस की चाबी से हम खोलेंगे तो इस मोटरसाइकिल को हमारा आठ का नट लगा हुआ है तो हम इधर डी का इस्तेमाल कर लेंगे ठीक है आठ की चाबी भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो आठ नंबर की आप कोई भी चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं सही होगी तो ये हमारा लीवर है गेयर लीवर खुल चुका है फिर हम इसका मैगनेट कवर खोलेंगे मैगनेट कवर को आठ की टी हम खोलेंगे तो ये हमारा मैगनेट कवर हो चुका है ठीक है उसके बाद हम ये कार्बेटर खोलेंगे यहाँ से अक्सर यहाँ पे नाजरीन आठ नंबर के भी काबले लगे होते हैं और कुछ के दस नंबर के लगे हो तो अली ये हमारा कारबेटर खुल चुका है आपने सिर्फ़ हेड के साथ से कारबेटर को अलीदा करना है बाकी आपने कारबेटर को खोलना नहीं है जी ठीक ठीक है और यहाँ पे हमारा इनलेट वाल होता है ठीक है तो इसके बाद हम इसका प्लग खोलेंगे ये सारों से पहले इसकी प्लग है अब आप उतारें ठीक है सोलह नंबर की गोटी है सोलह का पाना भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं ठीक है तो ये हमारा प्लग खुल गया तो सर ये अभी हमने उधर से इसका प्लग भी खोल दिया है और कारबरेटर भी यहाँ से हमने हेड से इसको जुदा कर दिया है इसके बाद हम क्या करेंगे अली जब भी आपके मोटरसाइकिल का इंजन जाम पड़ जाए तो आपने ये तीन चीज़ें खोलनी है जी ठीक हो गया जिसमें कार्बोरेटर प्लग और ये मैग्नेट कवर ठीक है और ये चीज़ें खोलने के बाद आप ये जो इनलेट वाल की जगह है इसमें आयल डालेंगे ये ठीक हो गया ठीक है और इसमें आयल आप डालने के बाद ठीक है मैग्नेट को मैग्नेट को किसी भी चौदह की या पाने की मदद से आप घुमाएंगे और अली में सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि इधर आयल डालने का मकसद नाजरीन जब भी आपके मोटरसाइकिल का इंजन सीज़ होता है तो पिस्टन को आयल ना मिलने की वजह से सिलेंडर के साथ है, इंजन के पिस्टन जाम पड़ जाता है सही तो इधर आयल डालने का मकसद ये वाला आयल आपके पिस्टन के ऊपर जाएगा ठीक है इधर आइट डालने के बाद आप मैग्नेट को ठीक है मैग्नेट को इस तरह आगे पीछे दोनों तरफ घुमाएंगे अक्सर हार्ड होता है इसको बहुत जोर लगाना पड़ता है तो जब भी आपका इंजन सीज होगा तो ये मैग्नेट थोड़ा सा जाम होगा ये तो अभी काफ़ी रवानगी में है ठीक है तो आपका इंजन जब भी सीज होगा तो थोड़ा सा थोड़ा सख्त तो होगा बरहल आप इसको उल्टी साइड पे घुमाएं सीधी साइड पर घुमाने से अक्सर मैग्नेट का नट भी खुल जाता है तो आप इसको उल्टी साइड पे घुमाएं और ऊपर से आइल डालते रहें ठीक है आप ऊपर से हायल डालते रहेंगे और इधर से मैग्नेट घुमाते रहेंगे ठीक है ये अमल आपने तकरीबन पाँच से सात मिनट तक करना है तो उसके बाद आपका इंजन रवा हो जाएगा ठीक है रवा होने के बाद आप इसका कार्बेटर अपनी जगह पे फिट करेंगे ठीक है तो ये हम अभी कार्बेटर दोबारा फिट कर रहे हैं तो अली कार्बेटर फिट करने के बाद आपने फिर इस मोटरसाइकिल को तकरीबन पंद्रह से बीस किके मारनी है क्योंकि इसलिए मारनी है कि जो इसके इंजन में एक पिस्टन के ऊपर फालतू बैल गया वो प्लग की जगह से बाहर आ जाए कार्बेटर लगाने के बाद ये कीके लगानी है जी कारबेटर लगाने के बाद या कारबेटर लगाने से पहले भी आप कर सकते हैं ठीक है मेन मकसद है कि इंजन में जौन सा फ़ालतू ऑयल गया हुआ है पिस्टन को रवा करने के लिए हमने इंजन में जो ऑयल वालों की जगह पर डाला है इनलट वाल में डाला है वो जौन सा ना खारिज हो जाए ये ठीक तो ज़्यादा ऑयल होने की वजह से प्लग आपका शार्ट हो सकता है इस वजह से पहले अपने ऑयल को खारिज करें ठीक है तो आप केक मारेंगे तकरीबन आप पंद्रह से बीस केक मारें ठीक है आपका ऑयल खारिज हो जाएगा फिर आप इसका प्लग फिट करें तो प्लग लगाते टाइम हमेशा इत याद करें कि जब भी आप अपने मोटरसाइकिल का प्लग खुद खोलें तो प्लग को हमेशा पहले हाथ से लगाएं। तो तकरीबन आधा प्लग आप, आप हाथ से टाइट करें फिर भी जो भी आपने औजार इस्तेमाल करना है तब करें तो इससे आपकी मोटरसाइकिल की जो प्लग की चूड़ी है वो साफ़ रहती है ठीक है अली ये काम होने के बाद ठीक है आपने इसके इंजन में ऑयल डालना है ठीक है आयट डालने के बाद इन आप किक मारेंगे और आपका मोटरसाइकिल स्टार्ट होगा दो चार किकें आपका मोटरसाइकिल लेगा किक आप थोड़ी प्रेशर के साथ मारेंगे और फिर आपका मोटरसाइकिल धुआँ मारेगा अगर तो आपके मोटरसाइकिल को, को कोई मामूली सीज लगा है तो इंजन सिर्फ साउंड देगा और आपका मोटरसाइकिल का मोटरसाइकिल धुआँ नहीं मारेगा अगर तो आपका मोटरसाइकिल ज़्यादा स्पीड में आपका इंजन सीज हुआ है तो आपका मोटरसाइकिल धुआँ मारना शुरू कर देगा बहरअल आप वक्ती एकदम अपनी क्या कहते हैं गुंजाइश के मुताबिक काम करके अपने मोटरसाइकिल को चला सकते हैं और इस मोटरसाइकिल को चलाने के लिए आपको इंजन का आयल का डेली की बुनियाद पर चेक करना पड़ेगा और अपने साथ जब तक आप अपने मोटरसाइकिल का ये काम नहीं करवाते तो आप अपने साथ एक, एक एक्स्ट्रा प्लग रखें क्योंकि ये मोटरसाइकिल जब भी धुआँ मारेगा तो आपके प्लग को नुकसान होगा तो आयल आने की वजह से आप धुआं मारने की वजह से आपका प्लग जो उनसे शार्ट होगा और आपके इंजन में आयल भी जो आप डालेंगे वो भी कम होता रहेगा तो हमें आयल का ख्याल रख के और प्लग का ख्याल रख के आप महीना लगभग महीना दो महीना मोटरसाइकिल चला सकते हैं धुआं मार रहा है तो जब आपकी गुंजाइश बने तो पहले आप इसके इंजन का काम करवाएं इसका रिंग पिस्टन चेंज करवाएं और वाल चेंज करवाएं तो इंशाल्लाह आपके मोटरसाइकिल का ये भी मसला हल हो जाएगा तो नाजरीन आप लोगों ने देखा कि कैसे हमने मोटरसाइकिल का सीज़ इंजन जो भी इंजन सीज़ इंजन को दोबारा से रवा करने का तरीका कार आपको बताया तो नाजरीन ये अब लोगों तक पहुँचाने का मकसद के अक्सर लोगों की गुंजाइश नहीं होती कि एकदम से मोटरसाइकिल का आप इंजन रिपेयर करवाएँ तो इसको वीडियो बनाने का मकसद यही है कि आप लोगों की आसानी के लिए तो इसका मतलब यह नहीं कि आपको मोटरसाइकिल एक चल जाए तो आप इसका काम ना करवाएं। अगर आप इंजन का इसी तरीके से चलाते रहेंगे तो आपके मोटरसाइकिल की जो बाकी ताकत है क्लच प्लेट प्लेट अक्सर क्लच गलारियाँ भी टूटने का खतरा हो जाता है बाकी और बहुत से छोटे मोटे नुकसान हो सकते हैं अगर आप इस पर जो है इसका मुकम्मल काम नहीं करवाएंगे तो इससे आपको पहले तो फर्ज करें कि अगर आपको तीन हज़ार पैंतीस सौ चार हज़ार का काम करना पड़ता है तो उसके बाद अगर ये नुकसान अगर आपका बढ़ गया तो ये अंदाजन कम से कम आपका आठ दस हज़ार से, से ज़्यादा आपका खर्चा आ जाएगा तो कोशिश करें कि जितना जल्दी हो सके अबस तो इसको आप हफ्ते तक ले ही ना जाए महीने तक ले कर ही ना जाए आप कोशिश करें इसको एक दो दिन के अंदर अंदर आप इसको अपना काम करवाएँ अपनी गुंजाइश के मुताबिक आप इसको मोटरसाइकिल को भी दुरुस लगे तो नाजरी जो आयल चेंज करने की टाइमिंग होती है वो दिनों के ऊपर नहीं आके किलोमीटर्स पर है तो आप कभी भी इसको महीनों में या दो महीनों में कभी भी इसको ना लेके जाएं आप अपनी मोटरसाइकिल की एवरेज रूटीन देखें कि आपका मोटरसाइकिल डेली कितना चल रहा है तो अच्छा आयल आप इस्तेमाल करें और आप अपने मोटरसाइकिल का आयल जो सा एक हज़ार किलोमीटर पर चेंज करें आप अब आप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो आप इसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल अकील मोटो मास्टर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब करें और नई आने वाली वीडियो तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए अल्लाह